सभी को नमस्कार। आज ये वीडियो जब रिकॉर्ड किया जा रहा है तो तारीख है 3 जनवरी 2024, बुधवार का दिन है और रात का वक्त हो चुका है 9:22। और आज ये रिकॉर्डिंग इसलिए है कि मैं आपको कुछ पंक्तियाँ सुनाने जा रहा हूँ, कुछ शब्दों का कंपाइलेशन सुनाने जा रहा हूँ। और ये एक कविता है, तो मोटिवेशनल कविता है। जिनको लाइफ में मोटिवेशन नहीं चाहिए होता है वो ये वीडियो आगे नहीं देखें, समय अपना ख़राब नहीं करें। और जिनको लगता है कि हाँ मोटिवेशनल रिक्वायर्ड है तो वो ये आगे देखें। ये कविता साल 2023 में लिखी गई थी और 2024 में इसका पब्लिकेशन किया जा रहा है। तो सुनो। खुश रहो खुश रहो। अरे हाँ, एक चीज़ और, इस कविता के पीछे जो प्रेरणा स्रोत है वो भी आखिरी में बताया जाएगा, इसलिए पूरा वीडियो देखना। नहीं, पूरा नहीं भी देखो तो कोई बात नहीं, जितना अच्छा लगे उतना देख लेना। खुश रहो खुश रहो, अगर चल रहा है बुरा समय तो ये भी बीत जाएगा, सो खुश रहो। अगर चल रहा है सुख का समय तो भविष्य के बारे में छोड़ सोचना, खुश रहो। जो चला गया वो तुम्हारा था नहीं, जो रह गया वो किसी और का है नहीं, सो खुश रहो। अगर लगता है जीवन में है संघर्ष बहुत तो सोना तपकर ही कुंदन बनता है, याद रखो और खुश रहो। और अगली जो पंक्तियां हैं वो मुझे अति प्रिय हैं, ध्यान से सुनिए। जीवन में एक दुख गया तो दूसरा आएगा ही, हाँ कन्फर्म है। तो जिस दुख में थोड़ा सुख भी हो उसे साथ रख, खुश रहो। दुनिया में होता है कभी उजाला कभी अंधियारा, तो तेरी दुनिया में हर दिन एक सा नहीं होगा, सो खुश रहो। दुनिया में लोगों को लाखों दुख हैं दर्द हैं, देखोगे तो जानोगे तुम्हारी तकलीफें दरअसल कुछ भी नहीं, सो खुश रहो। अकेले होकर भी सब काम करो, ऊपर वाले को साथ मान, अकेले चलो और खुश रहो। आगे की पंक्तियां भी बहुत अच्छी हैं और ये भी मुझे बहुत अच्छी लगती हैं, ध्यान से सुनिए। कुछ दर्दों का इलाज फिजूल है, वक्त और मौत के साथ चले जाएंगे, सो खुश रहो। बीते दिनों को याद करोगे तो पाओगे 2 दिन की है जिंदगी, सो हर हाल में खुश रहो। इन दो लाइंस को मैं थोड़ा इलाबोरेट कर दूं कि जब हम भविष्य के बारे में सोचते हैं तो जैसे किसी इवेंट का हम इंतज़ार करते हैं तो दिन काफ़ी देरी से आते ही लग रहा है कि यार आज अभी तो 5 दिन से 10 दिन से 15 दिन से। लेकिन जब अपन अपनी पिछली ज़िंदगी को याद करेंगे तो पता चलेगा कि अपना पिछला साल भर के लिए अगर अपन बोलना शुरू करेंगे कि मैंने पिछले 1 साल में क्या क्या किया, तो मुश्किल से आप 5-10 मिनट बोल पाओगे, इससे ज़्यादा नहीं। और मैं तो कहूँ पूरी पिछली ज़िंदगी के बारे में भी आप बोलना शुरू करेंगे ना तो भी मुश्किल से आधे घंटे से ज़्यादा नहीं बोल पाएंगे। क्यों? क्योंकि इसका कारण यही है कि जब दिन बीत जाते हैं तब हमें पता चलता है कि 2 दिन की है जिंदगी, सो हर हाल में खुश रहो। तोड़ा है अगर कभी कुछ भी तो जोड़ लो, तोड़ा है अगर कभी कुछ भी तो जोड़ लो, जोड़ने में ही सच्ची खुशी है, समझकर खुश रहो। अधिकार करने की कोशिश में गुलाम बन जाओगे, सो अहंकार छोड़ो और खुश रहो। आगे सुने। ज्यादा पाने की कोशिश में जो हो वो भी जा सकता है, जो मिला है प्रेम से उसको पाकर खुश रहो। आगे की कुछ पंक्तियां ईश्वर से संबंधित हैं, अच्छी है काफी। बरसों झुकाया सर दर पर तो ईश्वर मिला क्या, बरसों झुकाया सर दर पर तो ईश्वर मिला क्या,
तो यहाँ इतनी बेसब्री क्यों है? सब्र करो और खुश रहो। मुझे ये चाहिए, वो चाहिए, मिल नहीं रहा है, कितने दिन हो गए मेहनत करते हुए, फिर भी नहीं मिल रहा है। उनके लिए है ये लाइनें। भगवान से मांगा है, उसमें कितना मिला है, तो इंसान की क्या औकात है, सो खुश रहो। मुझे इसने वो नहीं दिया, मेरा इसने वो ले लिया, ये लाइन उनके लिए है। अगर नहीं है कभी अंतर्मन में कोई खुशी, तो चेहरे पर मुस्कान रखो। यही मुस्कान अंदर भी पुष्प खिलाएगी, सो खुश रहो। आगे सुनिए। करते रहो अवलोकन खुद के चेहरे के भावों का। हर भाव में चेहरे पर मंद मुस्कान रखो और खुश रहो। अब आगे सुनिए। जीवन के उतार चढ़ाव की कहानियां बुनो। सभी के जीवन में उतार चढ़ाव चलते रहते हैं, तो इनको एक कहानी की तरह ले। जीवन के उतार चढ़ाव की कहानियां बुनो, और ये कहानियां बुन के क्या करो, कभी अपने यारों को सुनाओगे, ये सोचकर खुश रहो। पेड़ों ने नदियों ने नहीं छोड़ी अपनी अच्छाई, चाहे विश्वमन हुआ हो कितना ही। अच्छाई और प्रेम का रास्ता मत छोड़ो और खुश रहो। प्रकृति को देखो, कभी हरियाली कभी पतझड़ है, हर पतझड़ के बाद हरियाली आनी ही है, निश्चित है, सो खुश रहो। जो पुराना है सो बीत जाएगा एक दिन। ये लाइनें मुझे बहुत प्रिय हैं। जो पुराना है सो बीत जाएगा एक दिन। जीवन में नवीनता अपनाओ और खुश रहो। अगर रखना है खुद को खुश हमेशा, तो दूसरों को खुशी दो और खुश रहो। यह खुशी का मूल मंत्र है भैया। अगर कोई साथ है तो उसके होकर खुश रहो। अगर कोई साथ छोड़ गया है तो जीवन को नया मोड़ देकर खुश रहो। प्रेम में काम है सिर्फ देने का, तो देकर ही खुश रहो। कहे कोई प्रियजन भी कटु शब्द या रहे मौन, खुद को करो आकाश सा विशाल, समुद्र सा गहरा, और खुश रहो। ये कंपाइलेशन थोड़ा लंबा है, अभी लगभग 2 पृष्ठ और मैं आपको सुनाने वाला हूँ। अच्छा लगा हो तो आगे सुनिएगा, नहीं लगा हो तो मैं समझता हूँ हमने वीडियो देखना बंद कर ही दिया होगा। खुद के काम और जिम्मेदारियों का रखते हो ख्याल, तो दूसरा भी मशगूल कहीं हो सकता है, समझो और खुश रहो। आगे की जो 2 लाइनें हैं वो भी काफी अच्छी हैं, मुझे काफी पसंद है, सुनिएगा। जिस भाव में तुम जीते हो, दूसरों में भी हो ये जरूरी नहीं। क्या? जिस भाव में तुम जीते हो, दूसरों में भी हो ये जरूरी नहीं। कुदरत के इस खेल को समझो और खुश रहो। कोई ऊंचा या नीचा मर्यादा से बाहर ही हो जाए, तो भी शांत रहो, प्रेम में रहो और खुश रहो। शरीर और मन कभी हो सकते हैं नासाज दूसरों के भी, इसका ध्यान रखो उसकी गलती में भी। वेदना में मददगार बनो और खुश रहो। आगे सुनिए। प्रेम में स्वतंत्रता होती है, बाध्यता नहीं। प्रियजनों को स्वतंत्रता दो और खुश रहो। आगे की लाइन भी बहुत अच्छी है। दिखावा चाहे सांसारिक हो, दिखावा चाहे सांसारिक हो। कहाँ गया वो लाइनें, देखो ये पेज थोड़ा ऊपर नीचे हो गया, मैं अभी आपको सुनाता हूँ। हाँ ये रहा। दिखावा चाहे सांसारिक हो या प्रेम का, सच्चे अर्थों में इसकी जरूरत होती नहीं, सो दिखावा छोड़ो और खुश रहो। आगे है। लोग भूल जाते हैं माँ बाप तक को, याद दिलाना छोड़ो और खुश रहो। आगे की पंक्तियां उनके लिए हैं जो या तो बहुत ज्यादा बोलते हैं या नहीं बोलते हैं। ना कमी हो ना अति हो संवाद की, ना कमी हो ना अति हो संवाद की, संवाद मतलब बातचीत। वाणी में मधुरता बनाए रखो और खुश रहो। मदद करते रहो सभी की, स्वर्ग मिलेगा इसी धरती पर जानकर खुश रहो। किसी के लिए अपना काम और सुकून मत छोड़ो। ये भी शानदार लाइंस हैं। किसी के लिए भी अपना काम और सुकून मत छोड़ो, क्योंकि बदले में निश्चित कुछ चाहोगे ही,
क्योंकि मानव स्वभाव है, सब में थोड़ा थोड़ा ईगो जरूरी होता है। तो उनके लिए है किसी के लिए अपना काम और सुकून मत छोड़ो, क्योंकि बदले में निश्चित कुछ कुछ चाहोगे ही, फिर जो चाहोगे वो मिले ये जरूरी नहीं, इसलिए चाह छोड़कर काम चुनो, सुकून चुनो और खुश रहो। और आगे कुछ रेयम सी है, तो रेयम सुन लो। खुश रहना ही भक्ति है, खुश रहना ही हवन यज्ञ तप साधना, खुश रहना ही है ध्यान समाधि, सो खुश रहो। अगर हो जाए कभी मन उदास, तो उदासी भी है कहानी का हिस्सा, इसलिए खुश रहो। जो भी घटित हो जीवन में खुले मन से स्वीकार करो और खुश रहो। ये बहुत जरूरी है। क्या? जो भी घटित हो जीवन में खुले मन से स्वीकार करो और खुश रहो। मानव स्वभाववश, फिर भी मानव स्वभाववश अगर हो कभी मन खराब, तो बस ख्याल रखना कि खुद को दुखी करना भी पाप है, सो खुश रहो। और आगे की लाइन बहुत शानदार है। सभी झगड़े सभी संघर्ष खत्म होंगे एक दिन, सभी झगड़े सभी संघर्ष खत्म होंगे एक दिन, रात के बाद सुबह आएगी ही, सो खुश रहो। और आगे की लाइन आपको और भी ज्यादा पसंद आएगी, सुनिए। छोड़ना ही पड़ेगा एक दिन सब कुछ। क्या? छोड़ना ही पड़ेगा एक दिन सब कुछ, तो पहले छूट गया तो पीछा छूटा, सो खुश रहो। गहराइयां अगर नहीं है दोस्ती और रिश्तों में, तो डूबने का खतरा भी नहीं है, सो खुश रहो। जिस काम को करके पछतावा हो, जिस काम को करके पछतावा हो कि गिरवी रख दी है तुमने आत्मा तुम्हारी, उस काम से कभी कितनी ही मिली खुशी हो, दोहराना छोड़ो और खुश रहो। हानि हो या अपयश, अपयश यानी बुराई, हानि हो या अपयश निष्क्रिय कभी बनो नहीं, भूल परिणाम को कर्म पथ पर बढ़ते रहो और खुश रहो। आगे सुनो। बहुत मुश्किल है दूसरों को बदलना उन्हें अपना बनाने के लिए, आसान है खुद को बदलना किसी के होने के लिए। तो अगर हो जरूरी तो खुद को बदलो और खुश रहो। लोगों को बदलने की कोशिश करना छोड़ो, जैसे हैं स्वीकार करो और खुश रहो। और आखिरी लाइन में आपको सुना रहा हूं। खाली समय में मन को लगाओ सांसों के ध्यान में, बनो दर्शक देखो उस निर्देशक और इस कलाकार को और खुश रहो। और फिर एक हनुमान चालीसा वाली लाइन है। फिर भी अगर मन में रह जाए कोई दुख बाकी, तो बार बार पढ़ो ये खुशी चालीसा और खुश रहो। जय श्री राम।